हे गाइस, मेरा नाम है इंद्रजीत नायर और आप सब देख रहे हैं आईडी टेक्नो। तो आपको पता ही होगा, अभी सैमसंग ने अपना लेटेस्ट फ्लैगशिप फोन लॉन्च करा है जिसका नाम है S9 और S9 प्लस। तो आज मैं आपके लिए एक S9 प्लस की एक अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ। तो आप देख सकते हैं ये है S9 डिवाइस। तो हमारे पास ये रहा इसका बॉक्स। तो चलिए इसको एक बार अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या क्या मिलता है इस फोन के अंदर हमें। तो देखिए, पहले तो ये हटाना पड़ेगा। उसके बाद जब आप खोलेंगे फोन के डिवाइस को, बॉक्स को खोलते हैं, तो पहले आपको डिवाइस दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं ये है हमारा सैमसंग का लेटेस्ट ऑफरिंग। तो इसको अभी साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें और क्या क्या कंटेंट्स मिलते हैं। अब देख सकते हैं कितना शाइनी कलर है। बाकी अभी देखते हैं। तो बॉक्स कंटेंट्स देखते हैं। पहले इधर आपको एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा आराम से, जो फोन में मिलता है। इस बारी सैमसंग ने एक क्विक स्टार्ट गाइड और पहली बार सैमसंग एक फोन केस भी दे रहा है। काफी अच्छी बात है। बड़े बड़े ब्रांड्स भी आजकल ये चीजें की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी एक्सेसरीज काफी काम आती है हमारे। और देखते हैं हमें बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। तो यहाँ इसको ओपन करते हैं तो आपको सैमसंग का चार्जर मिल जाएगा जो कि फास्ट चार्जर है। देखते हैं 5 वोल्ट 9 एम्पियर पे 9 एम्पियर्स पे मिलता है आपको। यह आपका नॉर्मल OTG पोर्ट, USB कनेक्टर है, टाइप C टू USB C। अगर आप कनेक्ट USB C टू टाइप USB, और यहाँ पे आपको मिलेगी अपनी डाटा केबल जो कि USB C है। और यहाँ आपको अपने जो ब्रांड है सैमसंग के AKG के, देख सकते हैं AKG के ईयरफोन्स मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं ये सब मिलेगा आपको बॉक्स में। और ये आपको कुछ ईयर टिप्स एक्स्ट्रा मिलेंगे जो आप यूज कर सकते हैं। तो अब जरा थोड़ा साइड में कर देते हैं इन सब सामान को और देखते हैं कि डिवाइस में हमें क्या क्या मिलता है, डिवाइस क्या लुक देता है, डिवाइस में क्या क्या है। तो अगर ये देखिए, डिजाइन की बात करें तो डिजाइन में अगर आप लोगों ने सैमसंग S8 प्लस देखा है तो ये बिल्कुल उसके जैसे मिलता जुलता से डिजाइन है। बाकी अगर आप थोड़ी ध्यान देंगे, अगर ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा बेजल जो नीचे का बेजल है ये थोड़ा छोटा कर दिया है। बाकी फ्रंट और बैक से बिल्कुल प्रीमियम लुक देता है। देख सकते हैं यह ब्लू कलर है, कोरल ब्लू कलर, काफी शाइनी है। आप देख पा रहे हैं, आप देख सकते हैं, मुझे भी देख पा रहे हैं इस फोन में काफी शाइनिंग है। और जो इस बारी बैक की बात करें, सैमसंग ने सबसे अच्छी बात करी है, फिंगरप्रिंट स्कैनर बिल्कुल एक सही जगह पे सेट करा है। पहले फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ था और काफी मुश्किल होता था। अब मैं देख पा रहा हूँ एक डिफरेंस फील हो रहा है। मुझे ऐसे अनलॉक करना तो मुझे पता है मेरा हाथ कहाँ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये डिवाइस है, आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं। अब इसकी बात करें फ्रंट की, स्क्रीन आपको मिल जाएगी 6.2 इंचेस की स्क्रीन मिलेगी जो फुल एमोलेड स्क्रीन है और राउंडेड है। आप देखें बिल्कुल एजिस तक स्क्रीन जा रही है और काफी स्मॉल है और काफी राउंडेड है। तो उस वजह से ग्रिप काफी इजी है, इसकी ग्रिप काफी आसान है और काफी अच्छी ग्रिप है, आपको देख पा रहे हैं। और जो आपका ग्लास है गोरिल्ला ग्लास 5 है। तो आप समझ सकते हैं कितना अच्छा फोन होगा, कितनी अच्छी इसकी प्रोटेक्शन मिलेगी। बाकी बैक भी आप देख पा रहे हैं। और फ्रंट में अगर आप बात करें, ऊपर आपको माइक्रोफोन स्पीकर मिल जाएगा, अपना कैमरा मिल जाएगा और LED मिल जाएगी। और बाकी आपको अपने नॉर्मल सेंसर्स मिलेंगे। सैमसंग इस चीज में फ्लैगशिप में कोई सेंसर स्किप नहीं करता, तो इसलिए आपको सारे सेंसर्स बिल्कुल मिल जाएंगे। और आइरिस स्कैनर भी मिल जाएगा, जहां से लोग आइरिस स्कैनर करना चाहते हैं तो वो भी मिल जाएगा आप लोगों को। साइड में बात करें तो ये वॉल्यूम रॉकर्स हैं आपके 2। साथ में आपको बिक्सबी का बटन, मेरे को नहीं लगता मेरे किसी काम आएगा ये बिक्सबी का बटन, बट सैमसंग दे रहा है। अगर नीचे जाएं तो सैमसंग की सबसे बढ़िया क्वालिटी, हेडफोन जैक अभी मेंटेन कर रहा है, USB-C, और ये आपको प्राइमरी माइक्रोफोन। और इस बारी सैमसंग ने हमें स्टीरियो स्पीकर देने की कोशिश करी है। ये एक स्पीकर है सिंगल, और जो इस बारी ईयरपीस है ये भी एक स्पीकर की तरह वर्क करता है। तो इसमें हमें स्टीरियो स्पीकर्स मिलेंगे, ये थोड़े से डिफरेंस है। और बाकी ये पावर, इस साइड में हमें पावर बटन मिलेगा। ऊपर हमें ये जो सिम इजेक्टर टूल से हम खोलेंगे तो इधर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा, जिस पर आप एक सिम 2 सिम डाल सकते हैं या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं। गाइस, अब बैक की बात करें, पूरी ग्लासी बैक है, बिल्कुल फास्ट चार्जिंग, क्विक चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। और आप चाहें तो वायरलेस चार्जिंग को भी पूरी तरह सपोर्ट करता है ये डिवाइस। तो उसमें बात करें, फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा और 2 कैमरा है। गाइस, इस कैमरा की सबसे ज्यादा खासियत क्या है, जो ऊपर का फ्रंट कैमरा है, जो ऊपर का बैक कैमरा है, 12 मेगापिक्सल का जो कैमरा है, इसकी खासियत ये है कि ये इसमें डुअल अपर्चर है, वेरिएबल अपर्चर है। 1.50 टू 2.40 जाता है। ये दोनों फिक्स हैं, ये नहीं है कि बीच में भी कर सकते हैं, तो दोनों पे जाता है। और इसमें आपको फायदा क्या मिलता है मैं आपको बताता हूँ गाइस। जैसे कि अगर हमें लो लाइट में फोटो खींचनी है तो अगर 2.40 का अपर्चर होता है तो हमारा काफी लाइट, इतनी लाइट कैप्चर नहीं कर पाता लेंस, तो फोटो क्लियर नहीं आती है। 1.50 पे चला जाएगा तो लाइट क्लियर हो जाएगी और काफी अच्छी फोटोज ये क्लिक कर पाएगा।
तो इस वजह से ये अपर्चर की हमें जरूरत पड़ती है, और ये सैमसंग ने पहली कंपनी है जिसने ये चीज ट्राई करी, काफी अच्छी बात है। और जो सेकंड कैमरा है 12 मेगापिक्सल का, ये हमें सपोर्ट करता है, हमें हेल्प करता है जो हम कहते हैं अपने बोके इफेक्ट को, जिसको लोग पोर्ट्रेट मोड के नाम से भी जानते हैं, जो आईफोन ने फेमस करा है, ये उस चीज में हमारे काम आता है। अगर बाकी आप फोन की बात करें, 3500 mAh की आपको बैटरी मिल जाएगी, 6 GB का वर्जन है, 6 GB रैम मिलेगी आपको सैमसंग S9 प्लस में। और अगर S9 लेंगे तो उसमें आपको 4 GB की रैम मिलेगी। स्टोरेज आपको ये 64 GB वाला वेरिएंट है। अभी थोड़े दिन पहले ही 256 GB का भी वेरिएंट है। अगर आप बोल लेना चाहे तो आप बोल सकते हैं, बट मेरे को लगता है कि 64 GB काफी है। अगर मुझे जरूरत होगी तो मैं एक मेमोरी कार्ड पुट कर सकता हूँ, मैं सिंगल सिम ही यूज करता हूँ इस फोन में। तो आप देख सकते हैं काफी अच्छा फोन है। बस यही थी इसके छोटी सी मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखाया था। इसका मैं जरूरी जल्दी बहुत सारे इसके टेस्ट लेके आऊंगा, और भी वीडियो लेके आऊंगा, रिव्यू लेके आऊंगा बहुत जल्दी। तो गाइस बस यही है इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए फिर मिलते हैं।